بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. इस दे की, इस दिन की हकीकत, इस दिन का असल किस्सा क्या है? यौमे मोहब्बत रूमन बुत परस्तों का त्यौहार, उनके त्यौहारों में से एक त्यौहार। वैलेंटाइन डे मुसलमानों का त्यौहार नहीं। 14 फरवरी को इश्क मोहब्बत के पैगाम भेजने वालों, सुरख फूलों का तबादला करने वालों, मोहब्बत की दास्तानें लिखने वालों, ये दिन अल्लाह और उसके रसूल ने मुकर्रर नहीं किया, बल्कि रोमन बुत परस्तों की ईदों में से एक ईद वैलेंटाइन डे है। दीन नसरानी के उलमा ने, कुरान और हदीस के उलमा की बात नहीं, उस वक्त के ईसाई उलमा ने भी, दीन नसरानी के आलिमों ने इस गंदी रस्म की मुखालफत की और इसके बुरे असर को बयान किया कि इससे लड़के और लड़कियों का अखलाक बर्बाद हो रहा है, लड़की और लड़कों के किरदार पर बुरा असर पड़ रहा है और इसको नाजायज करार देकर बैन कर दिया। इस कातिलाना रस्म पे बैन लगा दे तो स्पेशल ऑर्डर करके एक हफ्ते के लिए उस बैन को हटाकर अपनी बदमाशी करके फिर बैन को खोल दोबारा लगा देते हैं। यह बसंत का त्यौहार, यह वैलेंटाइन डे, ये दिवाली की रस्म, ये कुफार की ईदें हैं, ये अहले ईमान की ईद नहीं है, ये मुसलमानों की ईद नहीं है। मुसलमानों पर सहाबा के दौर से इजमा रहा है कि मुसलमान काफिरों की ईदों में शामिल नहीं हो सकते। अहले ईमान कैसे हुआ करते हैं? अहले ईमान रोशन ख्याली के चक्कर में अपने दीन से ऐसे हाथ नहीं धोया करते, अपने दीन से ऐसे दूर नहीं हुआ करते कि उन्हें यह फर्क ही खत्म हो जाए कि जिस त्यौहार को हम मना रहे हैं यह मोहम्मद की शरीयत में है भी या नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहीं यह रसूल के दुश्मनों की पैदावार तो नहीं है। بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. نحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. یہ دین اسلام اللہ عز و جل کی طرف سے اتارا ہوا اکمل دین ہے، जिंदगी का कोई हिस्सा, दुनिया में रहते हुए कोई ऐसा मसला इस्लाम ने अपने मानने वालों के लिए उसके अंदर प्यास का रास्ता नहीं छोड़ा,
بلکہ وہ نماز کا، عبادت کا طریقہ کار ہو یا طہارت کا طریقہ ہو، شادی بیاہ ہو، موت و حیات ہو، کاروبار و تجارت ہو، سیاست اور حکومت ہو، غرض اسلام زندگی کے ہر مسئلے پر روشنی کا منارہ ہے، چمکتا ہوا ستارہ ہے، اور یہی یہودی صحابہ کرام کو طعنے دیا کرتے تھے، تمہارا دین، تمہارا نبی بڑا عجیب ہے، یہ تمہیں طہارت اور استنجے کے مسائل بھی سمجھاتا ہے، یہ ان کا طعنہ تھا، اور حقیقت کے اندر یہ اسلام کا وہ مکمل ضابطہ حیات ہے کہ اسلام زندگی کے ہر گوشے کے اندر اپنے ماننے والوں کو مکمل تعلیمات دیتا ہے۔ لیکن قیامت کے قریب کے فتنے، قرب قیامت کی وجہ سے دین اسلام کے ماننے والے قرآن و حدیث کی تعلیمات سے دور ہونے کی وجہ سے کتنے ہی وہ مسائل ہیں جس میں کافروں اور مشرکوں کے نقش قدم پہ چل رہے، کسی نے سیاست ان سے لے لی، کسی نے تجارت ان سے لے لی، کسی نے شادی بیاہ کے طریقے ہندوؤں سے لے لیے، زندگی کا کوئی نہ کوئی گوشہ مسلمان یہ سمجھتا ہے بس نماز، روزہ، حج، زکات ہو جائے، باقی زندگی کے ساری فیلڈ کے اندر آپ آزاد ہو، شادی کرنا ہے جیسے مرضی کر لو، کاروبار کرنا ہے جیسے مرضی کر لو، سیاست کرنی ہے جیسے مرضی کر لو، اسلام قید نہیں کرتا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اسلام زندگی کے ہر مسئلے کے اندر اپنے ماننے والوں کو قید کرتا ہے، ہر بات لینی ہے تو اللہ اور اس کے رسول سے، اور یہی مالک عز و جل بیان فرماتا ہے کہ اگر تم اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو لو، اسلام کے علاوہ کسی اور دین پر عمل کرنے کی کوشش کرو تو تمہارا کوئی عمل اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہوگا۔ اور اسی کی طرف اشارہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو کفار کے پیچھے چلیں گے، یہود و نصارہ کے پیچھے چلیں گے، ان کی تقلید کریں گے، ان کے مسائل کو اپنائیں گے۔ حضرت ابو سعید سے روایت ہے، صحیح بخاری اور مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے سے پہلی قوموں کے پیچھے چلو گے، ان کی اطاعت کرو گے، ان کی تقلید کرو گے، ان کی پیروی کرو گے، جس طرح ہاتھ ہاتھ کے برابر ہوتا ہے، جس طرح بالش بالش کے برابر ہوتی ہے، تم انہی کے طریقوں پر چلو گے۔ سائل کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پچھلی قوموں سے مراد کون ہے؟ پچھلی قوموں سے مراد کیا یہود و نصارہ ہے؟ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اگر یہود و نصارہ نہیں تو پھر اور کون ہے؟ تم یہودیوں کے راستے پر، عیسائیوں کے راستے پر، ان کی عادات، ان کی تقلید، ان کے مذہب کی باتیں، ان کے رسم و رواج کو اپناؤ گے، ان کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرو گے، اگر کوئی یہودی اور عیسائی کسی گوہ کے بل میں داخل ہوا تو تم میں سے بھی ایسے لوگ ہوں گے جو اس سوراخ میں ضرور داخل ہوں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا، اگر آج کا معاشرہ دیکھا جائے، مسلمانوں کی موجودہ زندگی دیکھی جائے تو یہ حدیث مسلمانوں کے اوپر بالکل فٹ آتی ہے۔ مسلمانوں کے کردار کے اوپر، مسلمانوں کے معاملات کے اوپر کتنے ہی وہ مسائل ہیں جس میں کلمہ پڑھنے والا مسلمان یہود و نصارہ کی تقلید کر رہا ہے، ان کے دینی شاعر کی تقلید کرتا ہے، ان کے دینی معاملات کی تقلید کرتا ہے۔ اور اس دور کے اندر میڈیا نے، ذرائع ابلاغ نے اس پوری دنیا کو ایک گاؤں کی شکل دے دی ہے، اور یہود و نصارہ کے کارندے اس میڈیا کے ذریعے، اس ذرائع ابلاغ کے ذریعے اپنے گندے عقیدوں کو، اپنے گندے اخلاق کو، اپنی گندی کارستانیوں کو مسلمانوں کے ملک میں پھیلاتے ہیں، کہیں ڈش اینٹینے کے ذریعے، کہیں انٹرنیٹ کے ذریعے، کہیں کیبل کے ذریعے، کہیں فلموں کے ذریعے، کہیں ساز اور گانوں کے ذریعے۔ وہ ثقافت جو یہودیوں کی ہے، وہ طریقہ کار جو عیسائیوں کے ہیں، آج نمازی کے گھر کے اندر بھی ڈش اینٹینے کی وجہ سے وہی ثقافت، وہی کردار، وہی فلمیں، وہی گانے، وہی بد اخلاق معاملات ایک کلمہ پڑھنے والے کے گھر کے اندر بھی چل رہے ہیں جو یہود و نصارہ کے گھر میں ہیں۔ اگر وہاں پر
साज और मौसीकी की महफिलें हैं तो मुसलमानों के घर के अंदर भी साज और मौसीकी की महफिलें, अगर वहां पर औरत और मर्द का मखलूत इज्तिमा है तो कलमा पढ़ने वालों के घरों के अंदर भी कभी शादी के नाम पर, कभी ब्याह के नाम पर, कभी गमी के नाम पर, कभी खुशी के नाम पर मुसलमान अपने घर के अंदर पर्दे के तमाम मामलात को खत्म करके औरत और मर्द का मखलूत इज्तिमा करते हैं। जो आमाल यहूदियों और ईसाइयों के थे आज मुसलमान भी कलमा पढ़ने के बावजूद उनकी तकलीद करते हुए उन्हीं आमाल में गिरफ्तार होता जा रहा है। और इन काफिरों की तकलीद वाली चीजों में इस आखिरी अय्याम के अंदर एक चीज जो शिद्दत से पैदा हुई वो 14 फरवरी के दिन वैलेंटाइन डे का दिन मनाना, वैलेंटाइन डे को वही रसूम वही मामलात जो यहूद और नसारा करते हैं वही काम नौजवान मुसलमान बच्चिए, नौजवान मुसलमान बच्चे, आशिकी का दिन, यौम मोहब्बत, प्यार और मोहब्बत का दिन जो यहूदियों और ईसाइयों का तरीका है, वैलेंटाइन डे ये इस्लाम की पैदावार नहीं है, ये मुसलमानों का त्यौहार नहीं है, ये यहूदियों और ईसाइयों का तरीका है। इस डिशंटीने की लानत की वजह से, इस इंटरनेट की लानत की वजह से, जराए अबलाग की इस जंग की वजह से, इस फिक्री महाज की वजह से वो सारा काम मुसलमानों को दिखाया जाता है और मुसलमान भूल जाते हैं ये काफिरों का त्यौहार है, ये अल्लाह के दुश्मनों का त्यौहार है, वो भी इसके अंदर शरीक हो जाते हैं। सुरख फूल बांटे जा रहे हैं, कार्ड भेजे जा रहे हैं, मोहब्बत की तहरीरें, मोहब्बत के मैसेज भेजे जा रहे हैं उन काफिरों की तकलीद करते हुए। वो दिन, वो योम मोहब्बत, वो योम आशिका कलमा पढ़ने वाला अपने माहौल के अंदर मना रहा है। ये त्यौहार, ये ईद, ये तरीका ना अल्लाह ने दिखाया, ना रसूल ने दिखाया, ना सहाबा ने इस पे चलकर दिखाया, ना सलफ सालहीन से मिलता है, बल्कि ये अमल यहूदियों और ईसाइयों का, ये अमल जालिमों का, ये अमल अल्लाह के दुश्मनों का, ये अमल काफिरों और मुशरिकों का अमल है जो आज हमारे मुआशरे में बड़ी मोहब्बत, प्यार, इस त्यौहार इसके नाम के लेबल लगाकर खुशी और सरूर की मजलिसें बर्पा करके ये अमल किया जाता है। जहां उन जालिमों की ये कोशिशें हैं तो अल्लाह के दीन की दावत देने वालों पर वाजिब है, ला इलाहा इल्लल्लाह पर अमल करने वाले दुआत पर वाजिब है। वो कुफार के इस त्यौहार के बारे में अपने मुसलमान भाइयों को बताएं कि जिस काम पे तुम चल रहे हो, जिस अमल को तुम सरजद कर रहे हो, जिस अमल के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हो, ये अमल अल्लाह और उसके रसूल की शरीयत का नहीं, बल्कि ये अमल काफिरों का अमल है, ये यहूदो नसारा का अमल है। इस दे की, इस दिन की हकीकत, इस दिन का असल किस्सा क्या है? यौम मोहब्बत रोमन बुतपरस्तों का त्यौहार, उनके त्यौहारों में से एक त्यौहार। वैलेंटाइन डे मुसलमानों का त्यौहार नहीं, 14 फरवरी को इश्क मोहब्बत के पैगाम भेजने वालों, सुरख फूलों का तबादला करने वालों, मोहब्बत की दास्तानें लिखने वालों, ये दिन अल्लाह और उसके रसूल ने मुकर्रर नहीं किया, बल्कि रोमन बुत परस्तों की ईदों में से एक ईद वैलेंटाइन डे है। इस दिन को रूमी मोहब्बत के इलाह के नाम पर मनाया करते थे और उनकी ये ताबीर थी, ये अमल करके वो मोहब्बत के इलाह को राजी करके अपने मजहब के ऊपर अमल करते थे। मुसलमानों ने बगैर सोचे समझे उस दिन को अपनी मुसलमानों की ईद की तरह मनाना शुरू कर दिया। इस बुत परस्ती के त्यौहार के बारे में कई किस्म के किस्से मारूफ हैं जो रूमियों और फिर उसके वारिस ईसाइयों के यहां मारूफ है। इनमें से सबसे मशहूर किस्सा यह है कि रूमियों का अकीदा है, रूम शहर के मुअस्सिस को एक दिन मादा भेड़िया ने दूध पिलाया, रूम शहर के मुअस्सिस को मादा भेड़िया ने दूध पिलाया, जिसकी वजह से इसके अंदर कुव्वत, बुर्दबारी, ताकत, फहम, फिकर, ये बड़ी अजीम कुव्वत तक पैदा हो गई। लिहाजा रूमी लोग इस हादसे की वजह से हर बरस 14 फरवरी को यह दिन मनाते हैं, त्यौहार मुकर्रर करते हैं। और इसकी अलामत यह है कि एक कुत्ते और बकरी को ज़िबह किया जाता है, एक कुत्ते और बकरी को ज़िबह किया जाता है, फिर दो नौजवान, मजबूत नौजवान अपने जिस्मों पर उस कुत्ते और बकरी के खून को मल लेते हैं और फिर उस खून को दूध के जरिए धोया जाता है।
उनके हाथ में चमड़े के दो टुकड़े हैं और ये चल रहे होते हैं। नौजवान लड़की उनके सामने आती है और ये चमड़े के टुकड़े उसके ऊपर मारते हैं और वो नौजवान लड़कियां ये कोड़े बड़ी खुशी से खाती हैं और ये अकीदा रखती हैं। रोमन बुत परस्तों का ये अकीदा है कि इस चमड़े के टुकड़े के पड़ने से लगने से बीमारियां खत्म हो जाएंगी और शिफा मिल जाएगी, बांझपन खत्म हो जाएगा। इस त्यौहार से सेंट वैलेंटाइन का ताल्लुक नसरानी के रीसा के दो कदीम कुर्बान होने वाले ये इंसान और कहा जाता है ये दो शख्स हैं और एक रिवायत है कि ये एक ही शख्स का नाम है जो बादशाह कलाडिस की तहजीब किताब न लाकर 296 मिलादी में हलाक हुआ और जिस जगह ये हलाक हुआ इसी जगह पर 350 मिलादी में एक कनीसा बनाया गया। वैलेंटाइन डे का आगाज इसकी इब्तदा अल्लाह के कुरान से साबित नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित नहीं, अबू बकर उमर उस्मान के अमल से साबित नहीं, अली माविया हसन की हुकूमतों में साबित नहीं, बल्कि ये बुत परस्तों का त्यौहार, ये ईसाइयों का त्यौहार, ये काफिरों का त्यौहार है। 350 मिलादी में इस जगह पर एक कनीसा इसकी याद पर बनाया गया। जब रूमियों ने ईसाइयत कबूल की तो वो अपने इस सबका त्यौहार योम मोहब्बत को मनाते रहे, लेकिन उन्होंने इसे बुत परस्ती के मफहूम से निकालकर मोहब्बत इलाही में तब्दील कर लिया, दूसरे मफहूम में मोहब्बत के शोहदा में तब्दील कर लिया। उन्होंने अपने इसे इस अपने गुमान के मुताबिक मोहब्बत और सलामती की दावत देने वाला, मोहब्बत और सलामती की दावत देने वाला सेंट वैलेंटाइन के नाम से मशहूर किया, जिसे वो इस मोहब्बत के रास्ते का शहीद गर्दानते थे और उसे आशिकों का सफारशी और आशिकों का निगरान शुमार करते थे। इनके बातिल अकाइद इस दिन के हवाले से मशहूर ये रस्म कि नौजवान लड़का और नौजवान लड़की जो शादी की उम्र को पहुंचे हुए, लड़कियों के नाम लिखकर एक टोकरी में डाल के टेबल के ऊपर रख देते, सारे लोग इज्तम में इकट्ठे हैं, वैलेंटाइन डे मनाया जा रहा है, नौजवान लड़के भी मौजूद हैं, नौजवान लड़कियां भी मौजूद हैं, और उन लड़कियों के नाम लिखकर कागज में एक टोकरी में डाल देते। लड़का उठता, उस टोकरी में से एक नाम निकालता, जिस लड़की की पर्ची उसके नाम की निकल आती उसको साथ ले जाता और उसके साथ एक साल रहकर उसकी खिदमत करता, यहां तक कि वो लड़की उसके अखलाक को देख लेती, वो उसके अखलाक को देख लेता, और अगर इन दोनों में जहनी अंडरस्टैंडिंग हो जाती ये दोनों शादी कर लेते और शादी से पहले एक साल तक ये दोनों बदकार बगैर निकाह के इकट्ठे रहते। ये वो किस्सा है मोहब्बत का, ये वो वैलेंटाइन डे की हकीकत है। मुसलमानों, तुम्हें तो शादी करने का तरीका रसूलुल्लाह ने बताया है, तुम्हें प्यार करने का तरीका रसूलुल्लाह सल्लम ने बताया है। आपने फरमाया शादी करने की कई वजूहात हैं, कोई हस्ब व नसब की वजह से शादी करे, कोई हुस्न व जमाल की वजह से शादी करे, जो कोई कौम और कबीले खानदान की वजह से शादी करे, कोई माल की वजह से शादी करे, तुम जब भी शादी करना अल्लाह के दीन की वजह से करना। लेकिन ये मोहब्बत, ये यौम मोहब्बत, इसका आगाज कैसे हुआ, इसका किस्सा क्या है? लड़कियों के नाम लिखे जाए, एक टोकरी में डाला जाए, नौजवान लड़का उठे उसमें से नाम निकाले, किस्मत बुढ़िया में जिसका नाम निकला है उसको लेकर साथ चला जाए। ये बदकारी का दिन, ये बदकारी की रस्म, ये बदकारी और बेहयाई की रस्म, ये गैरत का जनाजा निकाल देने वाली रस्म। अफसोस, अफसोस इस जराए अबलाग की इस तरह वुसअत ने मुसलमानों के अंदर से गैरत को भी खत्म कर दिया, मुसलमानों के अंदर से ईमान की उस हरारत को भी ठंडा कर दिया कि मुसलमान कभी भी बेगैरती को पसंद नहीं करते और मुसलमानों में शादी करने का यह तरीका कभी भी नहीं रहा। यह तो गैरत वाले लोग हुआ करते हैं, इनकी गैरत का अंदाजा सही बुखारी के उस किस्से से लगा सकते हो। सही बुखारी में मौजूद है हजरत साद रजी अल्लाह अनवरदा, अल्लाह के नबी पूछते हैं तुम अपनी बीवी के साथ गैर मर्द को देखो क्या करोगे? हजरत साद कहते हैं अल्लाह की कसम मैं उसकी गर्दन काट डालूंगा। अल्लाह के नबी तक पैगाम पहुंचता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इसकी गैरत पे ताज्जुब ना करो, मोहम्मद साद से ज्यादा गैरत वाला है और अल्लाह मोहम्मद से ज्यादा गैरत वाला है। मुसलमानों की गैरत का तो ये आलम
और वैलेंटाइन डे की बेगैरती का ये आलम, लड़कियों के नाम लिखे जाएं, एक टोकरी में डाला जाए और फिर नौजवान लड़का आए, चिट निकाले, पर्ची निकाले और उसमें जो चाहे जिसका नाम निकला है उसको लेके निकलता बने। मुसलमान खुश होते हैं कि हम तरक्की याफ्ता हो गए, हम रोशन ख्याल हो गए, हम बुनियाद परस्ती की फिक्र से निकल आए। बाप के सामने बेटी 14 फरवरी को सुरख लिबास पहनती है, सुरख फूल खरीद के देती है और उस दिन सुरख फूल की कीमत आसमानों को छू रही होती है। माँ भी खुश है, बाप भी खुश है कि हमारी बेटी यौम मोहब्बत मना रही है, हमारा बेटा त्यौहार मोहब्बत मना रहा है, और भूल जाते हैं कि इस तरीके पे चलकर ये लड़का और लड़की बेगैरत की शहरा पे चल चुका है, जो इसको जिना तक लेकर जाएगा, जो इसको बदकारी तक लेकर जाएगा। यह त्यौहार इस्लाम का त्यौहार नहीं है, यह त्यौहार रोमन बुतपरस्तों का है, यह त्यौहार ईसाइयों का है। दीन नसरानी के उलमा ने, कुरान और हदीस के उलमा की बात नहीं, उस वक्त के ईसाई उलमा ने भी, दीन नसरानी के आलिमों ने इस गंदी रस्म की मुखालफत की और इसके बुरे असर को बयान किया कि इससे लड़के और लड़कियों का अखलाक बर्बाद हो रहा है, लड़की और लड़कों के किरदार पर बुरा असर पड़ रहा है और इसको नाजायज करार देकर बैन कर दिया। लेकिन फिर बाद में 18वीं और 19वीं सदी में इस वैलेंटाइन डे को दोबारा जिंदा किया गया, इसके नाम से किताबें छप के मार्केटों में आई और इस यौम मोहब्बत को, यौम आशिका को दोबारा मनाना शुरू किया गया। इस दिन लोग अपनी महबूबा को खत लिखते, उसके नाम पर मोहब्बत के मैसेज भेजते, उसके नाम पर रिसाले भेजते, उसको सुरख रंग के हदिये देते। और इस त्यौहार का एक सबब यह भी बयान किया जाता है कि जब रूमियों ने नसरानियत को कबूल किया और ईसाइयत के जहूर के बाद इसमें दाखिल हुए तो 3री सदी मिलादी में बादशाह दोम ने अपनी फौज के लोगों पर शादी ममनू करार दे दी, शादी करने पर बैन लगा दिया, क्योंकि शादी करने की वजह से फौजी मैदान जंग के अंदर ज्यादा मार के बर्पा करने की कैफियत में ना रहते, उनका दिल मैदान जंग में ना लगता बल्कि बीवी होने की वजह से, बच्चे होने की वजह से उनका जहन पीछे की तरफ रहता, मैदान जंग में उनकी कारकर्दगी डाउन होती। बादशाह दोम ने बैन लगा दिया कि कोई रोमन फौजी शादी ना करे ताकि उनकी ना बीवियां हो, ना बच्चे हो, ना झगड़ा हो और ना मैदान जंग के अंदर उनकी कारकर्दगी खराब हो। लेकिन सेंट वैलेंटाइन ने इस फैसले की मुखालफत की, इस फैसले की मुखालफत करते हुए चोरी छुपे फौजियों की शादी करने का सिलसिला शुरू किया। वैलेंटाइन डे की कहानी सुनिए और फिर अपने घरों के अंदर इनकलाब बर्पा कीजिए, यहूदों नसारा के बुत परस्तों और ईसाइयों के इस त्यौहार के सामने बंद बांधिए। वो आपका जवान बेटा हो, वो आपकी जवान बेटी हो, 14 फरवरी का दिन आए अगर आप उसके हाथ में सुरख फूल देखते हैं, अपनी बेटी के गले में सुरख परस देखते हैं, सुरख लिबास देखते हैं, तो उसको प्यार और मोहब्बत से समझाओ, बेटी जिसका तूने कलमा पढ़ा है, जिस रसूल की तू उम्मत में शामिल है, ना उस रसूल का यह तरीका है, ना उस अल्लाह की यह शरीयत है, यह तो बुत परस्तों का त्यौहार है, यह तो काफिरों का त्यौहार है, हमें इसको मनाने की बजाय इसके रास्ते में रुकावटें खड़ी करनी है। उसने चोरी छुपे, वैलेंटाइन ने चोरी छुपे फौजियों की शादियां करवानी शुरू की। बादशाह को इसका इल्म हुआ, उसे गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया, गिरफ्तार करके जेल में डाला, सजाए मौत का ऐलान किया। अब यह सेंट वैलेंटाइन जेल के अंदर गिरफ्तार है और वहां रहते हुए इसकी इस मशूकी जेलर की बेटी से शुरू हो गई, जेलर की बेटी के साथ इसके ताल्लुकात शुरू हुए। उसने इसे दावत दी कि तू नसरानियत को कबूल कर ले, तुझे अपना शरीक भी बनाऊंगा, तुझे अपना दामाद भी बनाऊंगा, अपने करीबियों में भी, ईसाइयत को छोड़ दे, अपने करीबियों में भी तुझे ले आऊंगा। लेकिन वैलेंटाइन ने इससे इनकार कर दिया और ईसाइयत को तरजीह दी और इसी पे कायम रहने का फैसला हुआ। तो 14 फरवरी 270 मिलादी के दिन 15 फरवरी की रात को इसे फांसी दे दी गई और यहीं से इस खबीस,
इस जालिम की याद में, इस काफिर की याद में, इस काफिर के इश्क मशूकी के किस्से को सामने रखते हुए ये वैलेंटाइन डे मनाना शुरू हुआ, जिसके अंदर प्यार और मोहब्बत के मैसेज है, जिसमें सुरख फूल है, सुरख लिबास है, और जिसके अंदर मशहूर जुमला है, वैलेंटाइन ही बन जाओ, यानी जो बदकारी वो करता रहा, जो खबासत वो करता रहा, तुम भी वो करने लग जाओ और इस्लाम की गैरत की हदूद को छलांग मार के पार कर जाओ। ये तरीका अहले ईमान का नहीं, ये तरीका अल्लाह और उसके रसूल का नहीं। आइए जरा देखें इस त्यौहार की मशहूर तरीन इलामात क्या है, खुशी और सरूर का इजहार जिस तरह दूसरे अहम तरीन त्यौहारों में किया जाता है उसी तरह इस त्यौहार में किया जाता है। सुरख गुलाब के फूलों का तबादला होता है जिससे मोहब्बत की जाती है। लड़का लड़की को सुरख गुलाब दे रहा है, लड़की लड़के को सुरख गुलाब, सुरख फूल उसको हदिया दे रही है। वगर ना जाइए मुसलमान मुल्कों के अंदर भी 14 फरवरी को इस फूल की कीमत पूछने जाए, ये फूल खरीदने जाए तो फूलों की दुकान से नहीं मिलेगा, इतनी तलब है। मुसलमान इस त्यौहार के अंदर इतनी शिद्दत से गिर रहे हैं, जो त्यौहार अल्लाह रसूल ने मुकर्रर नहीं किया। रोमन बुत परस्तों का त्यौहार है या ईसाइयों का त्यौहार है, इसकी खुशी में कार्टून तकसीम किए जाते हैं। बाज कार्टूनों पर एक ख्याली बच्चे की तस्वीर बनाई जाती है जिसके दो पर हैं, इसने तीर कमान उठा रखा है, जिसे रूमी बुतपरस्त कौम मोहब्बत का इलाह मानते हैं। रूमी कौम बुतपरस्त कौम मोहब्बत का इलाह मानते हैं। ख्याली तस्वीर एक बच्चे की, उसके ऊपर दो पर, तीर कमान उसने पकड़ा हुआ, और रूमी बुतपरस्तों के नजदीक ये ख्याली तस्वीर मोहब्बत के इलाह की तस्वीर है। अल्लाह ताला इनके इस झूठ से बुलंद है। वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाली कौम, अल्लाह के अलावा किसी और को इलाह ना मानने वाली कौम, किस तरह बुत परस्तों के त्यौहार को मना रही है। मुसलमान मुल्कों में मनाया जा रहा है, मुसलमान चैनल, मुसलमान टेलीविजन इस वैलेंटाइन डे को पेश करते हैं, इसके उस दिन की सहाबत, उस दिन की अखबारात इनकी खबरों को आम करते हैं। तुम अल्लाह को इलाह मानते हो, बुत परस्त रोमन उनकी मोहब्बत का इलाह और है, नफरत का इलाह और है, खैर का इलाह और है, शर का इलाह और है, और अल्लाह इस शिर्क के तमाम अकीदों से पाक है। कार्ड के अंदर जिस तरह ईद कार्ड तकसीम होते हैं उसी तरह वैलेंटाइन डे के भी खुशी और मोहब्बत के कार्ड बांटे जाते हैं, जिसमें मोहब्बत और इश्किया जुमले लिखे हुए, अशआर या नसर लिखी हुई, और बास जगह पर गंदे अकवाल, गंदी बातें हंसाने वाले जुमले लिखे हुए, और अक्सर तौर पर यह लिखा होता है वैलेंटाइनी बन जाओ, जो कि बुत परस्ती के मफहूम से मुंतकिल होकर नसरानी मफहूम की तमसील बनती है। बहुत से नसरानी इलाकों में दिन के वक्त भी औरतों और मर्दों की मखलूत मजलिसें कायम होती हैं, मखलूत इज्तमा होता है वैलेंटाइन डे। रात को भी दिन को भी औरतें भी हैं, मर्द भी हैं, शराब भी है, साज और गाना भी है, इश्क मशूकी भी है, बेहयाई और बेगैरती भी है। ये वो तरीका है जो यहूदियों और ईसाइयों के घर से चलता हुआ आ रहा, जो बुत परस्तों के घर से चलता हुआ आ रहा। अफसोस कलमा पढ़ने वाली उम्मत ने इसकी बैकग्राउंड देखे बगैर इसको सीने से लगाया, और मुसलमान बच्चे भी इसमें गिरफ्तार है, मुसलमान बच्चे भी गिरफ्तार है, मुसलमान सहाफत भी गिरफ्तार है, मुसलमान टेलीविजन भी गिरफ्तार है, मुसलमान लिखने वाला कातिब भी गिरफ्तार है, और कोई कलम उठाकर नहीं कहता कि यह त्यौहार वैलेंटाइन डे का, यह त्यौहार और यह खुशी, यह ईद का मौका अहले ईमान की ईद नहीं है, यह बुत परस्तों और ईसाइयों की ईद है। इस त्यौहार के जो किस्से भी बयान हुए अगर उन पर गौर किया जाए तो यह बात वादे होती है, यह त्यौहार असलन रूमी बुत परस्तों का अकीदा है जिसे वो मोहब्बत के इलाह से ताबीर करते हैं, अल्लाह के अलावा इनकी उसकी इबादत करते हैं। लिहाजा जिसने भी इस त्यौहार को मनाया वो एक शिर्किया त्यौहार मना रहा है और उसकी तादीन कर रहा है, और मालिक अज़्ज़ा वजल का फैसला सुनिए, इस शिर्किया त्यौहार को मनाने वालों, इस दिन अपने महबूबों को खत भेजने वालों, फूल भेजने वालों, सुरख रंग के कार्ड भेजने वालों, इस शिर्किया त्यौहार को मना रहे हो तो मालिक के फैसले को कभी ना भूलना। इन्नहू मन युशरिक बिल्लाह फकद हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना व मावाहुन्नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार।
जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करे, जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करेगा, सुन लो, मालिक का फैसला है, उस पर जन्नत हमेशा के लिए हराम हो जाती है। मावाहुन नार, उसका ठिकाना जहन्नम की आग है, और जहन्नम की आग का ठिकाना बहुत बुरा ठिकाना है। रूमियों के यहां इस त्यौहार की इब्तदा किस्से कहानियों खुराफात पर मुश्तमिल है, जिससे अकल ही तस्लीम नहीं करती। अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखने वाला मुसलमान कैसे तस्लीम कर सकता? क्या अकल इस बात को तस्लीम करेगी कि रूम शहर का मुअस्सिस, रूम को आबाद करने वाला, उसको एक मादे भेड़िया ने दूध पिलाया? जो कुछ इस किस्से में है वो मुसलमान की अकल से टकरा रही है, वो मुसलमान के अकीदे की मुखालफत है, क्योंकि कुव्वत और अकल बुर्दबारी ये तो अल्लाह अनायत करता है। किसी जानवर के दूध पीने से इसमें इजाफा और कमी नहीं होती, ना किसी भेड़िए का दूध। फला भेड़िए, मादा भेड़िया ने दूध पिलाया तो रूमन शहर के मुअस्सिस की अकल बढ़ गई। इसी तरह यह किस्सा इनके बुत, इनसे बुराई और इनकी इस बदअकीदगी को वादे करता है। यह अहले ईमान का, अहले इस्लाम का त्यौहार नहीं है, यह अहले इस्लाम की खुशी का दिन नहीं है। रूमियों के यहां इस त्यौहार की बदसूरत शार के अंदर, बदसूरत अलामतों के अंदर एक अलामत यह है कि कुत्ते और बकरी को जिबा किया जाता है, उसका खून नौजवान लड़की अपने जिस्मों में मलते हैं, फिर उसको दूध से धोया जाता है, फिर वो चमड़े के कोड़े लड़कियों को मारते हैं, जो उस कोड़े को खाकर यह उम्मीद रखती है कि हमारा बांझपन खत्म हो जाएगा और हमारी बीमारियां टल जाएंगी, हमें शिफा मिल जाएगी। ये अकीदा, ये सोच फितरत सलीम से टकराती है, काबिले नफरत है यह अमल। मुसलमानों ने सोचे बगैर इस त्यौहार को मनाना शुरू कर दिया और इस मैदान में कूद पड़े। हालांकि यह किस्सा, यह त्यौहार नफरत के काबिल है, इसमें बयान किया हुआ बैकग्राउंड अकल सलीम उसको तस्लीम नहीं करती। इस त्यौहार से वैलेंटाइन का ताल्लुक कई मसादर उस पर शक करते हैं, इसे सही शुमार नहीं करते। नसारा के लिए भी बेहतर यही था कि वो इस बुत परस्ती के त्यौहार का इनकार करते, जिसे बुत परस्ती मनाते हैं तो फिर हम मुसलमान होते हुए किस तरह बुत परस्तों के त्यौहार को मना सकते हैं? हमें तो ईसाइयों से पहले बुत परस्तों की तमाम अकाइद के साथ मुखालफत करने का अल्लाह ने हुक्म दिया। कैथोलिक फिरका के ईसाई दीनी लोगों ने इस त्यौहार को इटली में मनाने पर बिल्कुल पाबंदी लगा दी। ईसाई दीनी लोगों ने, जो दीनी जहन से ताल्लुक रखते थे, उन्होंने इटली के अंदर वैलेंटाइन डे मनाने पर बैन लगा दिया, पाबंदी लगा दी। उनकी अकल इतनी काम करती है कि यह बुत परस्तों का त्यौहार है, हम ना मनाएं, लेकिन हम कलमा पढ़ के बगैर सोचे समझे 14 फरवरी को यह दिन मनाकर अपने आप में समझते हैं हम रोशन ख्याल हो गए, और ये भूल जाते हैं कि कहीं इस अमल की बिना पर हम कुफार की मुशाबियत करके कहीं इस्लाम से ही फारिग ना हो जाएं। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाबियत करता है, उनके इन सारे अकायद को जानते हुए इस बुतपरस्तों की खुशी को देखकर फिर उसकी तरफ झुकता है। अलैहिस्सलाम, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाबत करता है वो उन्हीं में से है। और कोई कहने वाला ये भी तो कह सकता है, हम इस मुसलमान इस त्यौहार को क्यों नहीं मना सकते? इसकी पहली वजह ये कि दीन इस्लाम में ईदें और त्यौहार महदूद हैं। दीन इस्लाम में ईदें और त्यौहार अल्लाह और उसके रसूल ने बयान फरमा दिए, महदूद हैं, साबित शुदा हैं, इनमें ज्यादती और कमी नहीं हो सकती। इसी तरह यह हमारी इबादत की सख्ती भी है, यानी यह अल्लाह की तरफ से जो हमें ईद दी है, जो खुशी का दिन दिया है। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, मुसलमानों की दो ईदें हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। यह मुसलमानों की दो ईदें हैं जो अल्लाह ने उतारी है, जो अल्लाह की शरीयत में है। हम किसी दिन को अपनी तरफ से ईद का दिन नहीं मना सकते, ना इसमें कमी की जा सकती है, ना इसमें ज्यादती की जा सकती है। इसीलिए इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ईदें और त्यौहार शरा और मनाहिज और मनासिक में से हैं, जिनके बारे में अल्लाह का फैसला है।
मालिक का फैसला है, हमने हर एक के लिए तरीका और शरीयत मुकर्रर कर रखा है। उस शरीयत में अल्लाह ने हमें दो ईदें मनाने का हुक्म दिया है, वैलेंटाइन डे को ईद मनाने वाले, त्यौहार मनाने वाले, यौमे मोहब्बत मनाने वाले, यौमे आशिकी मनाने वाले अल्लाह के दीन के अंदर इजाफा कर रहे हैं। हर कौम के लिए हमने एक तरीका मुकर्रर किया जिस पर वो चलने वाले हैं। ये तरीका अल्लाह मुकर्रर करता है, ये ईद, ये खुशी, ये बातें अल्लाह की शरीयत के फैसले हैं। इसमें इंसान अपनी तरफ से कमी और ज्यादती करने का हकदार नहीं है। मसलन क़िबला, नमाज, रोजा, ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से फैसले हैं शरीयत के। नमाजें इतनी पढ़नी है, रोजे फला महीने में है, क़िबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़नी है। लिहाजा इनका ईद और बाकी मनाहज में शरीक होने में कोई फर्क नहीं। जितनी अल्लाह की शरीयत की पाबंदियां मुझ तक और आप तक पहुंच गई, हमारा हक है, हमारे पर वाजिब है, हम पर लाजिम है, हम उसकी तबाह करें, अपनी तरफ से उसके अंदर ज्यादती ना करें। लिहाजा इन त्योहारों में, इन खुशी के दिनों में जो कुफार की खुशी के दिन हैं, इनमें मुआफकत करना कुफर के खास तरीके और कुफर की खास अलामतों में मुआफकत करना है। और इसमें कोई शक व शुबा नहीं, जिसने इसमें मुआफकत करने में पूरी शरूत के साथ कुफर पर जाकर खत्म हो सकता है, जो इस पूरे त्यौहार को इसकी शरूत के साथ मनाता है, इस सारे शिरकिया किस्से को समझते हुए जानते हुए फिर भी इसकी तावीम करता है, वो कुफार की ईदों की तावीम करते हुए इस कुफर की वादी में दाखिल हो सकता है। और इसकी इब्तदा में कम अज कम हालत यह है कि यह मासीयत और गुनाह है। और इसकी जानिब ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी ईद का जिक्र करके कि यकीनन हर कौम के लिए एक ईद है, हर कौम के लिए एक त्यौहार है, और आज ये हमारी ईद है। सही बुखारी के अंदर यह हदीस मौजूद है। मुसलमानों को जो ईदें दी वो अल्लाह और उसके रसूल की शरीयत में वादे और दो टोक हैं, वो छुपी हुई नहीं, उसमें मुसलमानों को अथॉरिटी नहीं। जिस दिन को चाहे ईद का दिन मुकर्रर कर ले, कमी और बेशी कर ले, इजाफे और ज्यादती कर ले। इसलिए यौम मोहब्बत का ताल्लुक रूमी दौर से ताल्लुक रखता है, ना कि इस्लामी दौर से इसका ताल्लुक है। इसका माना यह हुआ यह ईसाइयों की खसूसियात में से है, मुसलमानों की खसूसियात में से नहीं, बल्कि इस्लाम और मुसलमानों का इससे कोई हिस्सा नहीं, कोई ताल्लुक नहीं। इसका इस्लाम की तारीख से ताल्लुक नहीं, मुसलमानों की तारीख से ताल्लुक नहीं। इस्लाम और शरीयत इससे बरी है, ये इस्लाम और शरीयत से बरी है, बल्कि ये ईसाइयों के त्यौहार हैं, ये रूमियों के त्यौहार हैं। हमारी ईद के बारे में तो अल्लाह के नबी ने फरमा दिया हर कौम के लिए यकीनन एक ईद का दिन है, और ये आज हमारी ईद का दिन है। हमने खुशी उसी दिन मनानी है जिस दिन को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद का दिन करार दिया है। यौमे मोहब्बत का त्यौहार मनाने में बुत परस्त रूमियों और फिर अहले किताब के साथ मुशाबहत है, क्योंकि उन्होंने इसमें रूमियों की तकलीद की, ईसाइयों ने रूमियों की तकलीद की, और मुसलमान रूमी और ईसाई दोनों की तकलीद करता है। इस दिन को खुशी और मोहब्बत का दिन मना के, इस दिन को फूल भेज के, इस दिन को लड़कियां अपने हाथ में सुरख रिबन बांधती हैं, स्कूलों में जाते हुए सुरख परस लटकाती हैं, उस दिन की तरफ इशारा करते हुए ईसाइयों ने बुत परस रूमियों की तकलीद की, और हम कलमा पढ़कर जानबूझकर सारी समझबूझ होते हुए ईसाई और बुत परस्तों की तकलीद कर रहे हैं, और हमारा इस्लाम इससे हमें मना करता है। यह तो उनका खास त्यौहार है, इबादत के मामलात के अंदर भी इस्लाम ईसाई और यहूदी और कुफार की मुशाबत से मना करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए, यहूदियों को रोजे रखे हुए देखा, पूछा ये आज रोजा कैसा है, कहा ये हम मूसा अलैहि सलातु वसलाम की निजात की खुशी में शुक्राने पे ये रोजा रखते हैं। आज फिरौन हलाक हुआ था, मूसा अलैहि सलातु वसलाम आजाद उस फिरौन के जुल्म से उनको आजादी मिली थी, फिरौन हलाक हुआ था। अल्लाह के नबी ने फरमाया मूसा तो हमारा भाई है, हम ज्यादा हकदार हैं कि हम ये रोजा रखें, लेकिन सुनो अगर मैं अगले साल तक जिंदा रहा तो मैं 9 तारीख का भी रोजा रखूंगा। असल रोजा तो 10 का था, लेकिन यहूदियों की मुखालफत करते हुए, कुफार की मुखालफत करते हुए कहा मैं इनकी मुखालफत में ये 1 रखते हैं, मैं 2 रखूंगा। वो इस्लाम, वो शरीयत, वो दीन जो इबादत के अंदर भी, जो रोजों के अंदर भी, जो अल्लाह की इबादत के अंदर भी कुफार की मुखालफत सिखाती है, उस शरीयत और दीन के अंदर काफिरों के त्यौहार मनाने की इजाजत कहां से हो सकती है?
کفار چاہے بت پرست ہوں یا اہل کتاب ہوں، ان سے عمومی مشابت اختیار کرنا حرام ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجوسیوں کی مخالفت کرو، وہ مونچھیں بڑی رکھتے ہیں، داڑھیوں کو شیو کرتے ہیں، تم داڑھیوں کو معاف کر دو، مونچھوں کو چھوٹا کر لو. مجوسیوں کی مخالفت کرو، کہیں یہودیوں کی مخالفت کا حکم، کہیں عیسائیوں کی مخالفت کا حکم، کہیں مشرکین کی مخالفت کا حکم. اسلام اپنے ماننے والوں کو ایک ہی تعلیم دیتا ہے، تمہارے اوپر لازم ہے اس شریعت کے اندر رہو جو اللہ نے اپنے رسول پر اتاری ہے. اس کے مقابل وہ دین مشرک ہو، وہ دین کافر ہو، وہ اہل کتاب کا دین ہو، وہ بت پرستوں کا دین ہو، تم پر لازم ہے کہ ان کی مخالفت کرو. اور اس پر اجماع ہے مسلمانوں کا، مسلمانوں کا اجماع ہے اس بات پر کہ کفار کی مشابہت کرنا مسلمانوں کے لیے جائز نہیں، بلکہ مسلمانوں پہ ان کی مشابہت حرام ہے. قرآن بیان فرماتا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اور تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے پاس روشن دلیلیں آ جانے کے بعد تفرقہ اور اختلاف شروع کیا، انہی لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے. یہ اہل کتاب جن پر اللہ کی کتاب نازل ہوئی، روشن دلیلیں آئی، لیکن انہوں نے اس میں تحریف کی، اختلافات کے شکار ہوئے. اللہ مسلمانوں کو منع کر رہا ہے کہ تم ان کے نقش قدم پر نہ چلنا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے اسی میں سے اٹھایا جاتا ہے، وہ انہی میں سے ہے. مسند احمد کی روایت ہے، شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس حدیث کی کم از کم حالت ان سے مشابہت کرنے کی تحریم کا تقاضا کرتی ہے. یہ حدیث ہر مسلمان سے یہ تقاضا کرتی ہے کہ تم کفار کی سنتوں پر، کفار کے طریقوں پر، کفار کے زندگی گزارنے کے طریقے پر زندگی نہ گزارو. کم از کم اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم اس کی مخالفت کرو. لباس کے اندر تم ان کی مخالفت کرو، تجارت کے اندر تم ان کی مخالفت کرو. وہ اپنے دین پر عمل کرتے ہیں، وہ اپنی خود ساختہ باتوں پہ عمل کرتے ہیں، تم اس پر عمل کرو جو اللہ نے اپنے رسول محمد پر اتارا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور رہا اجماع، تو اس میں ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے یہ نقل کیا کہ کفار سے ان کی عیدوں اور تہواروں میں مشابہت اختیار کرنے کی حرمت پر صحابہ کے وقت سے لے کر مسلمانوں میں مکمل اجتماع رہا ہے. مسلمان اکٹھے رہے ہیں اس بات پر کہ کفار کی عیدوں میں، کفار کی خوشیوں میں شرکت نہیں کرنی. دیوالی کی عید منانے والوں، کافروں کی خوشی کے دن کرسمس ڈے کو اپنے رومیٹ کافروں کو عید کارڈ بھیجنے والوں، خوشی کے کیک بھیجنے والوں، خوشی کے پیغامات بھیجنے والوں، ان کی خوشیوں میں شریک ہونے والوں، صحابہ کی دور سے لے کر آج تک امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ کافروں کی عیدوں میں مسلمان شریک نہیں ہو سکتا. وہ دیوالی کی عید ہو، وہ ویلنٹائن ڈے ہو، وہ بسنت کا دن ہو، لاہور کی سڑکوں پہ پتنگ اڑا کر ہندوؤں کے تہواروں کو منانے والے ظالموں، تمہارا اسلام تمہیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. صرف بسنت والے دن پتنگ ہی نہیں اڑائے جاتے، مکمل ہندو مذہب کی شکل اختیار کر کے. میں انڈیا کی سڑکوں کی بات نہیں کر رہا کہ وہاں کی سڑکوں کا تو ہمیں علم ہی نہیں ہے، ہم تو لاہور کی بات کر رہے ہیں، ہم راولپنڈی کی بات کر رہے ہیں، جہاں پر کلمہ پڑھنے والا پیلے رنگ کا لباس پہنتا ہے. پیلا رنگ لڑکے لڑکیوں پہ پھینکتے ہیں، لڑکی لڑکوں پہ پھینکتی ہیں، بو کاٹے کے نعرے گونجتے ہیں، بسنت کا تہوار منایا جاتا ہے، اور بڑے بڑے بدماش آ کر مناتے ہیں، بڑے بڑے ذمہ داران آ کر مناتے ہیں، چھوٹوں کی بات نہیں. اور اگر کسی جگہ کا ناظم اس قاتلانہ رسم پہ بین لگا دے تو سپیشل آرڈر کر کے ایک ہفتے کے لیے اس بین کو ہٹا کر اپنی بدماشی کر کے پھر بین کو کھول دوبارہ لگا دیتے ہیں. یہ بسنت کا تہوار، یہ ویلنٹائن ڈے، یہ دیوالی کی رسم، یہ کفار کی عیدیں ہیں، یہ اہل ایمان کی عید نہیں ہے، یہ مسلمانوں کی عید نہیں ہے. مسلمانوں پر صحابہ کے دور سے اجماع رہا ہے کہ مسلمان کافروں کی عیدوں میں شامل نہیں ہو سکتے، ان کے ساتھ اظہار محبت نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ شراکت داری نہیں کر سکتے. کہ آج ہندوؤں کی عید ہے،
आज ईसाइयों की ईद है, आज बुत परस्तों की ईद है, हम उनको ईद कार्ड भेजें, हम उनको केक भेजें, हम उनको मोहब्बत के पैगामात भेजें, अहले ईमान को ये जायज नहीं है। और मालिक अज़्ज़ा वजल ने कुफार की तकलीद करने से मना फरमाया और तकलीद करने वालों पर नाराजगी का इजहार फरमाया। और बहुत सारी आयात कई एक मौके पर मुख्तलिफ असलूब में यह बात वादे करती हैं कि कुफार की तकलीद ना करो, कभी इनकी अपराध से रोका गया, कभी इनकी पैरवी से रोका गया, कभी इनसे डराया, कभी ये कहा गया कि कुफार के मकर फरेब में ना आना, इनकी आरा और ख्यालात के पीछे ना चलना, कहीं ये तुम्हारे अमाल और अखलाक को बर्बाद ना कर दें। और बाज़ औकात इनकी गलत खसलतें जिक्र करके जिनसे मोमिन नफरत करते हैं और इनकी तकलीद करने से नफरत करते हैं, कुरान मुख्तलिफ मकामात पर अपने मानने वालों को, अपने पढ़ने वालों को यह पैगाम देता है कि तुम्हारे ऊपर अल्लाह की तरफ से यह वाजिब है कि तुम इन कुफार की दुश्मनी करो, इन कुफार की मुखालफत करो, इनकी ईदों की मुखालफत करो, इनकी तारीखों की मुखालफत करो, इनसे मोहब्बत करने की इस्लाम इजाजत नहीं देता। और जो इस रास्ते पे चलता है फिर वो हलाक हो जाता है, वो गुमराही के रास्ते पे चल पड़ता है। इसी तरह तकलीद से रोकना शरीयत के मकासिद के अंदर ये बात शामिल है। आइए कुरान हकीम बयान फरमाता है, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मालिक ने तुम पे अपना दीन पूरा कर दिया, अपनी नेमत को पूरा कर दिया, इस्लाम को तुम्हारे लिए पसंद किया। ये दीन जो अल्लाह ने पूरा किया इसमें दिवाली की रस्म नहीं है, ये दीन जो अल्लाह ने हमारे लिए पसंद किया इसमें बसंत का त्यौहार नहीं है, इसमें वैलेंटाइन डे नहीं है, इसके अंदर बरसी की रस्में नहीं है। ये सारी ईदें, ये सारे तरीकाकार काफिरों से, काफिरों की तकलीद से अहले ईमान के मुआशरे में आए हैं। इस शरीयत को हर हालत और हर जमाने और सब लोगों के लिए साले बनाया है अल्लाह ने। कुछ लोग कहते हैं ये इस्लाम, इस्लाम की बात करने वाले पुराने दौर की बातें करते हैं, उस वक्त तो इस्लाम ठीक था, नाफिज हो गया था, लेकिन इस दौर के जदीद, दौर के जदीद तकाजों के मुताबिक इस्लाम हम आहंग नहीं है, ये कहने वाला काफिर है, मुसलमान नहीं है। दूसरे माने के अंदर वो अल्लाह की तकदीर कर रहा है कि अल्लाह ने तो कहा कि ये दीन कयामत तक के लिए बाकी रहने वाला दीन है, और वो अल्लाह को ये बता रहा है, अल्लाह जो तेरा उतारा हुआ दीन है वो 1400 साल पहले तक कामयाब था, अब जिद्दत पसंदी का दौर है, अब रोशन ख्याली का दौर है, इस दौर के अंदर चोर का हाथ काटना, इस दौर के अंदर शादीशुदा जानी को संसार करना, इस दौर के अंदर आंख के बदले में आंख, दांत के बदले में दांत, कान के बदले में कान, ये सजाएं, ये कसास लेना गैर इंसानी है, वहशियाना है, जालिमाना है। वो अल्लाह पर, अल्लाह की तकदीर कर रहा है और अल्लाह पर तोहमत बांध रहा है जो ये कहे कि इस दौर में इस्लाम नहीं चल सकता, इस्लाम पुराने दौर के लिए था, अल्लाह की कसम वो कुफर करके मिल्लत से खारिज हो रहा है। ये इस्लाम वो दीन है जो कयामत की दीवारों तक बाकी रहने वाला दीन है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ला नबिया बादी, मैं आखिरी नबी हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं, तुम आखिरी उम्मत हो, तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं। मुसैलमा नबूवत का दावा करे कज़्ज़ाब है, काफिर है। मिर्जा गुलाम कादियानी कादियान से नबूवत का डिम्मी रसूल होने का, सटपनी रसूल होने का दावा करे, अल्लाह की कसम काफिर है, मोहम्मद के बाद कोई और रसूल नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया था, लौ काना बादी नबियन लकाना उमर, अगर मेरे बाद कोई रसूल होता तो खताब का बेटा रसूल बनकर आता, मैं आखिरी नबी, तुम आखिरी उम्मत हो, ना मेरे बाद नबी है ना तुम्हारे बाद उम्मत है। जब अल्लाह के रसूल के बाद और नबी नहीं है तो फिर अल्लाह के रसूल का दीन कयामत तक बाकी रहने वाला दीन है। कुफार से दोस्ती लगाना, इन्हें पसंद करना, इनकी तकलीद करना, इनकी सकाफत से मोहब्बत करना, इनकी सकाफत से मोहब्बत करना। और कुफार मुसलमानों के दौरे करने के बाद कहते हैं कि हम में और इनमें सिर्फ एक नाम का ही फर्क रह गया। क्या ख्याल है, आज कोई बुत परस्त आए, आज मंदिरों को पूजने वाला आए, मंदिरों को पूजने वाला आए और हजवेरी की कब्र पर होने वाले मंजरों को देखकर जाए, उसको कोई फर्क लगेगा? अल्लाह का वास्ता देकर पूछता हूं, आपने अपनी कब्र में जाना, मैंने अपनी कब्र में, अपनी कब्र को सामने रख के जवाब दीजिए। आज
हिंदू मंदिरों को पूजने, मंदिरों पे पड़े हुए बुतों को पूजने वाला, अगर लाहौर के हजवेरी की कब्र पे होने वाले सजदे रुकू तवाफ नजरों न्याज को देख ले, वो कहेगा इन नकी रोला है, बस इन करोला है, असी खलोते नु पूजन डे हैं, तुसी लम्मे पे नु पूजन डे हो, बस होर कोई पंगा नहीं। ये फर्क है, तुम इसको पूज रहे हो, हम इसको पूज रहे हैं। कुफार से मोहब्बत करना, कुफार की तकलीद करना, उनकी ईदों में शामिल होना, उनकी सकाफत को इख्तियार करना, ये मुसलमान को हलाकत के रास्ते पे लेके जाता है, बर्बादी के रास्ते पे लेके जाता है। इस दौर में योम मोहब्बत मनाने का मकसद लोगों के माबेन मोहब्बत की अशात है, चाहे वो मोमिन हो या काफिर। वैलेंटाइनी बन जाओ, वैलेंटाइनी बनकर एक दूसरे को मोहब्बत के पैगामात भेजो वैलेंटाइन डे 14 फरवरी को, तो इससे मकसद काफिर हो या मुसलमान, जिससे आपको मोहब्बत होगी उसको पैगाम भेज दो, काफिर और मुसलमान की तमीज खत्म कर दी जाती है। और हालांकि इस्लाम में कुफार से मोहब्बत करना क्या है, हराम है। कुफार से मोहब्बत करना हराम है। अगर काफिर बाप हो उससे मोहब्बत हो सकती है, काफिर मां हो उससे मोहब्बत हो सकती है, काफिर बेटा हो उससे मोहब्बत हो सकती है। कुरान बयान फरमाता है ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाह। ऐ नबी, आप अहले ईमान में ऐसी कोई कौम नहीं पाएंगे जो अल्लाह से मोहब्बत करते हो, अल्लाह पर ईमान लाते हो, वल यौमिल आखिर और आखिरत पे ईमान लाते हो, अल्लाह पर भी ईमान हो, आखिरत पर भी ईमान हो, और फिर युवादूना मन हाद अल्लाह, फिर मोहब्बत करे अल्लाह पर ईमान लाने वाला, आखिरत के दिन पे ईमान लाने वाला, मोहब्बत करे उससे जो अल्लाह का दुश्मन हो, वह रसूल हो और उसके रसूल का दुश्मन हो। अहले ईमान, अल्लाह पर ईमान लाने वाले, कियामत पर ईमान लाने वाले अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मन से मोहब्बत, अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मन से मोहब्बत नहीं किया करते, वो कोई भी हो। कुरान बयान फरमाता है वलौ कानु आबाहुम औ अबनाहुम औ इख्वानहुम औ अशीरतहुम, वो काफिर, उनका बाप हो, उनका बेटा हो, उनका भाई हो, उनका रिश्तेदार हो, जो अल्लाह रसूल का दुश्मन है, वो मोमिन का दुश्मन हुआ करता है, भले बाप ही क्यों ना। रईसुल मुनाफिकीन के बेटे ने आकर कहा था, इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका अगर मेरे बाप के कत्ल का फैसला कर चुके हो, यह खिदमत मेरे जिम्मे लगाना। किसने कहा था, बीवियों के पीछे लगकर मोहम्मद की सुन्नत को शेव करने वालों, बीवियों के पीछे लगकर चेहरा मजूसियों जैसा बनाने वालों, बीवियों की एक आंख के इशारे पर इस दाढ़ी की सुन्नत को शेव करके गटर की गंदगी में फेंकने वालों, तुम्हारा उनसे कोई रिश्ता है जो अगर रसूल से दरखास्त कर रहे हैं, आखा अगर बाबा को कत्ल करने का फैसला कर चुके हो, आपको अल्लाह का वास्ता देता हूं, यह खिदमत मेरे जिम्मे लगाना। बाप ने कहा था, आज मदीने के अंदर इज्जतदार दाखिल होगा, जलील दाखिल ना होगा, और इशारा मोहम्मद करीम की तरफ किया था, नऊज़ु बिल्लाह। लश्कर वापिस आ रहा है, सगा बेटा तलवार लेकर मदीने की दहलीज पे खड़ा हो जाता है, हर गुजरने वाले को गुजरने देता है, और जब बाप आता है तलवार की नोक सीने पे रख देता है और कहता है, बाबा तूने कहा था इज्जतदार दाखिल होगा, जलील दाखिल नहीं होगा, मोहम्मद इज्जतदार है, दाखिल हो गए तू जलील है, अल्लाह की कसम मैं तुझे मदीने में दाखिल नहीं होने दूंगा, और अगर कदम को उठाएगा मैं गर्दन को काट डालूंगा, तू उस वक्त तक मदीने में नहीं आ सकता जब मोहम्मद इजाजत ना दे दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अहले ईमान की मोहब्बत है। वैलेंटाइन डे मनाने वालों, बसंती बनने वालों, बसंत के रंग में रंगने वालों, दिवाली में शरीक होने वालों, काफिरों की ईदों में शामिल होने वालों, मोहम्मद करीम के मानने वाले कैसे होते हैं, अमीन उम्मत तलवार लेकर खड़े हैं, कुफार से जंग हो रही, रास्ते के अंदर एक
शख्स आकर रुकावट बन जाता है, ये उसको छोड़कर कन्नी कतरा के निकल के काफिरों पे हमला करते हैं, वो फिर इसके सामने आता है, ये फिर कन्नी कतराते हैं, वो फिर इसके सामने आता है, जब तीसरी बार इसके रास्ते को रोक देता है, ये तलवार को बुलंद करता है, उसके जिस्म को दो हिस्सों में काट डालता है, और ये रास्ते में रुकावट बनने वाला इसका अपना बाप है, और जुबान हाल से कहता है अगर मोहम्मद की दुश्मनी में बाप भी आएगा तो काट डालूंगा। अहले ईमान कैसे हुआ करते हैं? अहले ईमान रोशन ख्याली के चक्कर में अपने दीन से ऐसे हाथ नहीं धोया करते, अपने दीन से ऐसे दूर नहीं हुआ करते कि उन्हें यह फर्क ही खत्म हो जाए कि जिस त्यौहार को हम मना रहे हैं यह मोहम्मद की शरीयत में है भी या नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहीं यह रसूल के दुश्मनों की पैदावार तो नहीं। बेटा कहता है बाबा तीन मरतबा तलवार उठी थी, चलाने के लिए जब नीचे देखा था तो बाबा तेरा चेहरा नजर आया था, बाप समझ के तलवार को रोक लिया था, बाप है इसने पाला पोसा है। मोहम्मद के गुलाम कैसे हुआ करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी मोहब्बत में जिंदगी खत्म कर देने वाले कैसे हुआ करते हैं? जवाब में कहते हैं बेटा खुशकिस्मती है तेरी, मैं तेरी तलवार के नीचे तीन मरतबा आया, तूने बाबा समझकर छोड़ दिया, रब मोहम्मद की कसम अब्दुल रहमान अगर मेरी तलवार के नीचे तू एक मरतबा आ जाता, लखते जिगर ना समझता मोहम्मद का गुस्ताख समझ के काट डालता। ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवादून मन हादल्लाह व रसूलह, कभी भी अहले ईमान में ऐसे लोगों को आप नहीं पाओगे वो उनसे मोहब्बत करें जो अल्लाह के दुश्मन है उसके रसूल के दुश्मन है। अहले ईमान ना कभी वैलेंटाइन डे को मना सकते हैं, ना बसंती बन सकते हैं, ना दिवाली की हिंदू ईदों में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि ये सारे रस्म और रिवाज अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों के बनाए हुए हैं। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इस आयत में ये खबर दी है कि कोई भी मोमिन ऐसा नहीं पाया जा सकता जो काफिर से मोहब्बत करता हो, लिहाजा जो मोमिन भी काफिर से मोहब्बत करता और दोस्ती लगाता है वो मोमिन नहीं है। जो मोमिन भी याद कर लीजिए काफिरों से दोस्ती लगाता है, मुशरिकों से दोस्ती लगाता है, उनकी मजलिसों में शामिल होता है, उनके शिरकिया प्रोग्राम अटेंड करता है, उसके माथे पर बल नहीं पड़ता, याद कर लीजिए उम्मत के उलमा का फतवा है कि फिर वो मोमिन नहीं है, वो अहले ईमान से निकल जाता है। और जब से ये त्यौहार ईसाइयों ने शुरू किया है इसमें मकसूद मोहब्बत जोजियत के दायरे के अंदर रहते हुए नहीं, वैलेंटाइन डे से मुराद मियां बीवी की मोहब्बत नहीं है बल्कि वैलेंटाइन डे से मुराद इश्क मशूकी के किस्से हैं, ज़ौजियत के दायरे से बाहर निकलकर किसी और के साथ जिसके साथ ताल्लुकदारी इस्लाम में हराम है उससे ताल्लुक जोड़ने का नाम, उसको मोहब्बत के इश्क के पैगाम भेजने का नाम, उनको फूल भेजने का नाम, यहां खाविंद बीवी के साथ वाला ताल्लुक नहीं है बल्कि ज़ौजियत के दायरे से बाहर निकलकर जो जिधर चाहे मुंह मारता फिरे। अहले ईमान उनको उनका इस्लाम इस चीज की इजाजत, क्योंकि यह त्यौहार उसको बदकारी की तरफ ले जाता है, ये नौजवान लड़के और लड़की को तबाही के रास्ते पर ले जाता है, ये रास्ता उसको अल्लाह और उसके रसूल ने नहीं सिखाया। एक नौजवान आया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर कहा था या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे जिना करने की इजाजत है। सहाबा कराम ने बड़े गुस्से और नफरत से देखा, करीब था कि उस पर उठते या उसको लाल ताल करते, अल्लाह के नबी ने कहा इसको आगे आने दो, अपने करीब बिठाया, अपने करीब बिठाकर कहा कि ये बताओ क्या तुम इस जिना को अपनी मां के लिए पसंद करते हो? उसने कहा आप पर कुर्बान जाऊं नहीं अल्लाह की कसम मैं इसको अपनी मां के लिए पसंद नहीं करता। कहा जिस तरह तू अपनी मां के लिए पसंद नहीं करता मुसलमान भी अपनी माओं के लिए पसंद नहीं करते। कहा क्या तू इसको अपनी बहन के लिए पसंद करता है? आप पर कुर्बान जाऊं मैं इसको अपनी बहन के लिए भी पसंद नहीं करता। अल्लाह के नबी ने फरमाया और मुसलमान भी इसको अपनी बहनों के लिए पसंद? तू जिससे भी बदकारी करेगा, तू जिसको भी इश्को मशूकी के पैगाम भेजेगा वो किसी की बहन है, वो किसी की बेटी है, वो किसी की भतीजी है, वो किसी की भांजी है,
वो किसी ना किसी की रिश्तेदार है, जिस तरह तू अपनी बहन के लिए पसंद नहीं करता, लोग भी अपनी बहनों के लिए पसंद नहीं करते। पूछा, क्या तू अपनी बेटी के लिए पसंद करता है? उसने कहा, पर कुर्बान जाऊं, मैं अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं करता। आपने पूछा, क्या तू इसको अपनी खाला के लिए पसंद करता है? कहा, अल्लाह की कसम, मैं आप पे कुर्बान जाऊं, मैं इसको अपनी खाला के लिए पसंद नहीं करता। कहा, क्या तू अपनी फूफी के लिए पसंद करता है? कहा, आप पे कुर्बान जाऊं, अल्लाह की कसम, मैं अपनी फूफी के लिए पसंद नहीं करता। कहा, लोग भी अपनी खाला, फूफी और बेटी के लिए इसको पसंद नहीं करते। उसे करीब बुलाया, उसकी छाती पे हाथ रखा और अल्लाह से दुआ की, अल्लाह इस नौजवान की शर्मगाह को महफूज कर दे, इसके सीने को पाक कर दे, इसके दिल में जो ये ख्याल आया है इसको धो दे। फिर वो फरमाते हैं, अल्लाह की कसम, मरते दम तक जिना का ख्याल मेरे दिल में कभी आया ही नहीं। ये वैलेंटाइन डे, इस दिन ज़ौजियत के दायरे से बाहर निकलकर मियां बीवी की कैद को तोड़कर गैरों से रिश्ते जोड़ने का नाम वैलेंटाइन डे है। यह बदकारी का दिन है, यह बेहयाई का दिन है, यह खबासत का दिन है, यह बुत परस्तों का त्यौहार है और यह ईसाइयों का त्यौहार है, मुसलमानों का यह त्यौहार नहीं है। मुसलमानों, अपने दीन को समझो, कुरान की तरफ लौटो, फरमाने रसूल अलैहि सलातु वस्सलाम की तरफ लौटो और इस बुनियादी नुक्ते को अपने जहन में बिठाओ। मुसलमान को तालीम ही यह दी गई है कि अल्लाह के दुश्मनों से दुश्मनी की जाए। अल्लाह के दुश्मनों से, वो अल्लाह के दुश्मन डेनमार्क के खबीस हो जो मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तौहीन करते हैं, वो अल्लाह के दुश्मन बुध परस्त हो, वो अल्लाह के दुश्मन ईसा को अल्लाह का बेटा कहने वाले हो, वो अल्लाह के दुश्मन उजैर को अल्लाह का बेटा कहने वाले हो, वो किसी मैदान के अल्लाह के दुश्मन हो, अल्लाह के दुश्मनों से मोमिनों को मोहब्बत की इजाजत नहीं, नफरत का हुक्म है। और जिससे नफरत हो, आखिरी बात कह के बात खत्म करता हूं, जिससे नफरत हो उस जैसी तहजीब अपनाई जाती है? जरा सोच के बताना मुझे, जिससे नफरत हो उस जैसी तहजीब इख्तियार की जाती है? क्या मुसलमानों पर लाजिम नहीं है हम मुशरिकीन से नफरत करें, मजूसियों से नफरत करें, बुत परस्तों से नफरत करें? तो जरा बताओ, ये दाढ़ी शेव करना किसका तरीका है? ये तहजीब मुहम्मदी है या मजूसियों और ईसाइयों और काफिरों का रास्ता है? अल्लाह के लिए सोचिए। अपने अपने घरों में, अपने अपने कमरों में लगे हुए डिश एंटीनों पर नजर दौड़ाओ, यह तहजीब रसूल अलैहि सलातु वस्सलाम है या कुफार का तरीका है? यह किसकी तहजीब पे चल रहे हो? जिस भाई की गाड़ी में गानों की कैसेटें, फिल्मों की सीडीएं, कमरों के अंदर वीसीआर, ये सारे बदकारी के आलात हैं, सोचे उसका कमरा मुहम्मदी रंग में रंगा हुआ है या रोमन बुत परस्तों के रंग में रंगा हुआ है? अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारी खताओं को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी सियाहकारियों को माफ फरमाए, अल्लाह हमें जिंदा रखे, इस्लाम पर रखे, अल्लाह हमें मौत दे तो इस हाल में दे, अल्लाह हमसे राजी हो, हम अपने अल्लाह से राजी हों। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने तौफीक दी तो इसी वैलेंटाइन डे के मौजू को अगले दरस के अंदर पूरा करेंगे, और जितने ये सवालात आए हैं इन तमाम सवालों के जवाब इंशाल्लाह अगले दरस में देंगे। वमा अलैना इल्ला अल बलाग।